We need Kong. The world needs him. Who bows to who? Nobody gonna stop me. Here we go. Kong bows to no one. Here we go. Hey, what's up guys? I hope that you all are doing great and I'm back with another video on the channel. So guys, जैसा कि आप लोग मेरे सामने देख सकते हैं, it's another shipment we have just got today. और इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलने वाली है some amazing monster fish for our monster tank. So guys, काफी सारे लोगों की आपकी रिक्वेस्ट थी एक कॉमन फिश को लेके, सबसे ज्यादा कमेंट जो मुझे देखने को मिले थे. सो गाइज वो फिश भी हम अनबॉक्स करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर. सो गाइज मेक श्योर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि ऐसी अमेजिंग और हाई क्वालिटी कंटेंट की नोटिफिकेशन आप मिस ना कर दे आने वाले फ्यूचर में. सो गाइज इस बॉक्स के अंदर बहुत हैवी बॉक्स है ये और मेरी सच में हालत खराब हो गई है. 3 मंजिल मैंने इसे ऊपर चढ़ाया है. इट्स रियली हैवी गाइज. सो गाइज इस बॉक्स के अंदर 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं 4 नहीं 5 नहीं 6 मॉन्स्टर फिश है गाइज. 6 मॉन्स्टर फिश आर इन दिस बॉक्स. और गाइज ये शिपमेंट हमारा आया है मुंबई से जेके एक्वाटिक से. सो आई वुड लाइक टू थैंक जयवंत भाई फॉर मेकिंग दिस शिपमेंट सक्सेसफुल टू मी. बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूं इस बॉक्स को ओपन करने के लिए. जानता हूं आप लोग भी उतने ही एक्साइटेड होंगे. So guys, without wasting any further ado, let's go ahead and jump into this video. I love the sound of this cutter. Yeah, now it's cool. Ooh, that was tough, man. Now guys, 4 huge packets I see in here. Let me show this one by one to you. Man, that is really heavy. So here are 2 and there are 2 more. मैं also आप लोग कहना चाहूँगा कि I'm very much impressed with the packaging. उन्होंने जो black film लगा रखी है बॉक्स के ऊपर, that is actually very good because इससे होता ये है कि आपके फिश उस पैकेट के अंदर स्ट्रेस में बिल्कुल भी नहीं आती है. सो दैट इज रियली कूल. आई वुड लाइक टू थैंक वंस अगेन टू मिस्टर जयवंत भाई. और जिन लोगों को भी गाइज उनसे एक्सोटिक वैरायटी में मॉन्स्टर फिश परचेज करनी है, सो आई विल मेंशन हिज कॉन्टैक्ट डिटेल्स इन द डिस्क्रिप्शन डाउन बिलो, सो यू कैन गो अहेड एंड चेक हिम आउट एंड कॉन्टैक्ट हिम एंड ही विल डेफिनेटली गोना हेल्प यू विद द बेस्ट ही कैन. अब गाइज इस वीडियो के अंदर मैं चारों ही फिश को अनबॉक्स नहीं करूंगा. आई नो कि आप लोग चाहते हैं कि मैं इसी वीडियो के अंदर सारी फिश की अनबॉक्सिंग कर दूं, बट इस वीडियो के अंदर मैं एक अमेजिंग फिश की जरूर अनबॉक्सिंग करूंगा जिसे आप लोग बहुत देखना पसंद करेंगे. और वो फिश है गाइज दिस वन. मैन दैट्स क्वाइट हैवी. सो हियर इज वन ऑफ द गाय इन देयर एंड यू कैन सी, आप पैकेट से अंदाजा लगा सकते हैं इतना ह्यूज पैकेट है. सो द गाय इन हियर इज ऑल्सो ह्यूज. इस 2 पैकेट के अंदर जो हमारी फिश है इसके अंदर है गाइज किंग कॉन्ग पैरेट. यू कैन सी गाइज यहाँ पे के पैरेट लिखा होगा. It's a KKP, so that means it's a King Kong parrot. बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट थी and I was literally looking for King Kong parrot for past couple of months now. And guys, finally मुझे King Kong parrot मिल गया है. So मैं देख सकता हूँ यहाँ से. It is really amazing guys, really cool. I mean, wow. So guys, चलिए मैं आपको एक एक करके अनबॉक्स करके बताता हूँ आपको और इनको एक्लिमेट भी करते हैं. So yeah, let's go ahead and jump into this acclimation process. So guys, let me keep this aside for a minute. Now guys, I hope आपको King Kong parrot दिखाई दे रहा होगा इसके अंदर. Wow, that is huge man, it is really huge. So guys, चलिए फटाफट इसे एक्लिमेट कर देते हैं और फिर मैं इसको भी अनबॉक्स करके आपको बताऊंगा. So yeah, let's go ahead and see.
गाइस जैसा कि आप लोगों ने देखा, एक किंग कॉन्ग पैरेट को हमने ऑलरेडी एक्लिमेशन के लिए छोड़ दिया है और देयर इज अनदर किंग कॉन्ग पैरेट गाइस, वो ठीक हमारे साथ यहीं पे है. सो दीज आर ब्लड रेड किंग कॉन्ग पैरेट एंड आई एम वेरी अमेज्ड बिकॉज अभी भी उसके कलर बहुत रेड है और हम इसे प्रॉपर हमारे साथ यहाँ पे रखेंगे और मैं कोशिश करूंगा कि आई विल टर्न देम ब्लड रेड कंप्लीटली एंड आई वुड रियली से गाइस दीज आर रियली अमेजिंग क्वालिटी. साइज की यदि मैं बात करूं गाइस तो किंग कॉन्ग पैरेट का यहाँ पर जो साइज है वो 5.5 से 6 इंच के अप्रॉक्स है एंड आई थिंक ये अरवाना के साथ कंपैटिबल होगा बिकॉज मैं और भी मॉन्स्टर फिश ऐड करूंगा तो अग्रेशन बहुत ज्यादा डाइवर्ट होगा. सो आई एम वेरी श्योर कि दीज गाइज आर नॉट गोना फाइट और थोड़ा बहुत फाइट होगा भी गाइस. सो इट्स रियली इंपॉर्टेंट बिकॉज एक कोई ना कोई अल्फा तो जरूर बनेगा इस टैंक के अंदर. इट्स गोना बी रियली इंपॉर्टेंट टू सी that who is going to be the alpha of this particular monster tank. So आप comment box में guys मुझे अपना feedback जरूर बताएं कि क्या लगता है आपको कौन हो सकता है इस monster tank के लिए अभी इस कंडीशन में फिलहाल alpha. So guys let's go ahead and acclimate this guy और ये भी मैं आपको बॉक्स को ओपन करके बताता हूँ कि how is he looking. अभी फिलहाल बॉक्स में मुझे इसका कलर थोड़ा सा पेल दिख रहा है but I think he is gonna cover very fast. So yeah, let me add them one by one and let's see guys, okay? Amazing guys, as you can see he's also really big man, really big, 6 inches approximately. Yep, 6 inches in size. Yeah, let's go ahead and acclimate this one as well.
ऑलराइट गाइस, सो दैट वाज इट फॉर दिस वीडियो। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। सो गाइस, काफी सारे लोगों की रिक्वेस्ट थी किंग कॉन्ग पैरेट ऐड करो, किंग कॉन्ग पैरेट ऐड करो। सो गाइस, जैसा कि आप लोगों ने देखा, हम लोगों ने 2 किंग कॉन्ग पैरेट को भी ऐड किया है एंड दे आर डूइंग एब्सोल्युटली अमेजिंग गाइस। बहुत ही सुंदर लग रही है टैंक के अंदर और एरोवाना भी चेज नहीं कर रही है। और आई होप आप लोगों को ये किंग कॉन्ग पैरेट्स पसंद आए होंगे। और गाइस, जैसा कि मैंने आपको बताया कि 6 मॉन्स्टर फिश मेरे पास अराइव हुई हैं। सो मैं 4 मॉन्स्टर फिश जो इसके अंदर और रखी हुई है उनको मैं अगले वीडियो के अंदर गाइस ऐड करने वाला हूं। सो गाइस, मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल बटन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले, बिकॉज इन 4 मॉन्स्टर फिश की यदि आपको अनबॉक्सिंग मिस नहीं करना है देन दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट गाइस। और ये 4 मॉन्स्टर फिश भी गाइस हाईली डिमांडेबल और आप लोगों की बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट थे इन फिश को लेके भी। सो दीज आर राइट इन हियर और मैं इसे अभी अनबॉक्स करने वाला हूं, पर इसकी वीडियो में जल्द 3 से 4 दिन के अंदर अपलोड कर दूंगा। सो या गाइस, दैट्स इट फॉर दिस वीडियो एंड आई एम गोना कैच यू इन द नेक्स्ट वन। टिल देन, पीस।